देखो ये मैं मेरे को कैसे देखे रहता है ये। मैं सुबह और शाम जितनी बार भी मैं बाहर निकलती हूँ ना तो ये मेरे को ही देखे रहता है। मैं तो ये देखे अब मैं यहाँ से दूंगी इसको रोटी। वो देखो ये सुबह से शाम तक अब मुझे ही देखे रहता है, तो मुझे ही। तो क्योंकि दूसरी छत में ही रहता है। घर में होने वाले क्लेश के लिए आपको हम एक उपाय बताते हैं। एक मुट्ठी चावल को लाल कपड़े में बांध करके बालाजी का नाम नहीं करके उसको घर में रख दीजिए। 7 महीने के बाद उस पोटली को निकाल करके फिर बहते हुए पानी में प्रभावित कर दीजिए। घर में जितनी भी अशांति, दुख, क्लेश है बहुत दूर हो जाएंगे।